रामलाल एक किसान, मेहनती लेकिन अत्यधिक लोभी। सुनीता रामलाल की पत्नी, सरल और संतोषी स्वभाव की। राजू रामलाल का बेटा, भोला लेकिन समझदार। पंडित जी गांव के बुजुर्ग और ज्ञानी व्यक्ति। गांव वाले जो किसान के बदलते व्यवहार को देखते हैं। गांव का बाजार। रामलाल अनाज बेच रहा है। लोग तारीफ कर रहे हैं। रामलाल भाई, तुम्हारा अनाज तो सबसे अच्छा है। हाँ, मेरी मेहनत का कमाल है, पर मैं यहीं नहीं रुकूंगा और ज़मीन खरीदूंगा और सोना उगाऊंगा। अभिमान और लालच, ये दोनों मिलकर इंसान को अंधा बना देते हैं। गांव का हरा भरा खेत। रामलाल बैल से हल चला रहा है। सुनीता पानी लेकर आती है। राजू पेड़ के नीचे बैठा पढ़ाई कर रहा है। इतना छोटा खेत, मेहनत बहुत, लेकिन अनाज कम। अगर और ज़मीन होती तो मैं भी अमीर बन जाता। रामलाल, भगवान ने जितना दिया है उसी में संतोष करो। मेहनत और संतोष ही असली सुख है। पर जहाँ संतोष खत्म हो जाए, वहाँ लालच शुरू हो जाता है। रामलाल गांव वालों से उनकी जमीन खरीदने की बात करता है। अपनी ज़मीन मुझे बेच दो, मैं तुम सबको मजदूरी पर रख लूंगा। जमीन हमारी माँ है रामलाल, ये कैसे बेचते हैं? पेट भरने के लिए माँ नहीं, पैसा चाहिए। जहाँ धन रिश्तों से बड़ा हो जाए, वहाँ विनाश निश्चित है। रामलाल का घर। रामलाल सो रहा है। वह सपना देखता है कि खेत सोने की बालियों से भर गया है। रामलाल सपने में हंसते हुए। वाह, अब तो मैं सबसे बड़ा जमींदार हूँ। लालच सपनों को सुनहरा बना देता है, पर असलियत में वही सपना बुरे सपने में बदलता है। कुछ महीने बाद रामलाल खेत जा रहा है। रामलाल सब देखता है। इतनी जमीन, इतना धन, फिर भी फसल क्यों सूख गई? राजू भी खेत आता है। पिताजी, खेत सिर्फ जमीन से नहीं, मेहनत से हरा होता है। लालच से बढ़ाई जमीन, पर बिना मेहनत के सब बर्बाद हो गया। रामलाल का घर। रामलाल भूखा बैठा है। सुनीता पास में है। काश मैंने संतोष किया होता, काश मैंने मेहनत को धन से बड़ा माना होता। जब लोभ हावी होता है तो सुख, शांति और अन्न सब छिन जाते हैं। पंडित जी, मेरी आंखें अब खुली हैं, मुझे माफ कर दो। बेटा, देर से ही सही समझ गए, असली दौलत जमीन या सोना नहीं, मेहनत और संतोष है। जब इंसान गलती से सीख लेता है, तभी उसका जीवन सुधरता है। रामलाल, सुनीता और राजू मिलकर छोटे खेत में मेहनत कर रहे हैं। गांव वाले भी मदद करते हैं। अब समझ गया, मेहनत ही असली सोना है। जहाँ मेहनत और संतोष हो, वहाँ खेत हमेशा हरे रहते हैं।